कंप्रेसर भी सही है, रिले ओएलपी भी सही है और थर्मोस्टेट भी सही है, पूरा कनेक्शन भी ओके है, मीटर में कंटिन्यूटी भी आ रही है। तो एक बार ज़रूर कंप्रेसर का सक्शन और डिस्चार्ज पाइप काट के कंप्रेसर को जोर का झटका दे के हिला के चालू करके देखिए। कभी कभार पिस्टन जाम होने की वजह से या तो कभी कभी चॉकअप ब्लॉक होने की वजह से भी कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।